अभी सो गाइस यार बेसिकली ना अभी यार हम लोग 40,000 रुपीज़ के पीसी बिल्ड को ना यार हम भूल ही चुके हैं भाई। एक टाइम आता है ना जो हम लोग यार 20,000 का पीसी 30,000 का पीसी इतना एक तगड़ा बजट पीसी बनाते थे ना कि भाई हमें मज़ा आ जाता था गेमिंग करने में। तो यार गाइस अब वैसा यार टाइम कहाँ रहा यार, क्योंकि अब जो हमारे ग्राफिक्स कार्ड के प्राइसेस बहुत ज़्यादा हाई हो चुके हैं और भाई ना हालत एकदम ख़राब है ग्राफिक्स कार्ड के मार्केट भी। बट यार अभी जो है कुछ टाइम से जो है मार्केट में थोड़ी रिकवरी स्टार्ट हो गई है और यार हमें थोड़े प्राइसेस में जो है कुछ असर देखने को मिल गया है। तो यार देखो इस वीडियो स्टार्ट करने से पहले बता देता हूँ कि यार मेरा नाम है चेतन नायमा और आप सब देख रहे हैं टेक्नोलॉजी यूट्यूब चैनल, जहाँ पर हम बात करते हैं पीसी रिलेटेड कंटेंट गेमिंग की। अगर आपको आप इंटरेस्ट हो पीसी रिलेटेड कंटेंट गेमिंग में तो मेरे चैनल को देखिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सो गाइस आफ्टर अ शॉर्ट इंट्रो वी विल बी राइट बैक। तो गाइस बेसिकली ना इस वीडियो में जो है मैं तुम्हारे 40,000 रुपीज़ का मतलब ओनली सीपीयू के बारे में बात करूंगा। उसमें मैं मॉनिटर एंड कीबोर्ड माउसेस इंक्लूड नहीं कर रहा, क्योंकि भाई एक तो तुम्हारा बजट पहले से 40,000 है, फिर तुम्हें चाहिए फुल सेटअप। तो भाई ना ऐसा कुछ होने वाला है नहीं। 42,000 का जो ये तुम्हारा पीसी है वो होने वाला है। और बेसिकली इस पीसी को बाय करने के सारे लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, तो आप वहाँ से आकर चेकआउट कर सकते हो। ठीक है, तो गाइस बेसिकली ये वाला जो पीसी बिल्ड है, ये वाला पीसी बिल्ड आपके 1080p रेजोल्यूशन पे 60 FPS को टारगेट करके जो है बनाया जाएगा। और उसके बाद ये वाला जो पीसी बिल्ड होगा ना आपका, ये फ्यूचर प्रूफ पीसी बिल्ड होगा, यानी कि आप इस पीसी बिल्ड पे जो है आप अपने ग्राफिक्स कार्ड फ्यूचर में अपग्रेड कर सकेंगे। बट स्टिल ये अभी के टाइम के जो आपके जितने भी सारे गेम्स है AAA से लेके आपके FPS गेम्स तक सबको है जो है 60+ FPS चलाने का केपेबल होगा। और यार जो है मतलब काफ़ी ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी ये पीसी होने वाला है। सो कैसे यार चलिए हम डेस्कटॉप पे चलते हैं, जहाँ पे मैं आपको ये पार्ट्स बता देता हूँ। ओके सो कैसे यार बेसिकली अभी हम डेस्कटॉप पे आ चुके हैं। और यार भाई यार हमेशा की तरह तुम लोग यार कमेंट करके बताओ कि भाई वॉलपेपर तुम्हें कैसे लग रहे हैं। ठीक है यार चलो वॉलपेपर को नहीं देखेंगे, अभी हम जो है क्रोम पे चलते हैं। तो यार बेसिकली इस बिल्ड में जो तुम्हारा फर्स्ट कंपोनेंट है जो कि तुम्हारा मैंने प्रोसेसर लिया है कोर i3 12100F, जो कि तुम्हारा 12 जेन का सीपीयू। अब देखो भाई इंटेल 12 जेन जो है वो मतलब नए वाले सीपीयूज बहुत ही तगड़े सीपीयूज हैं। अगेन अगर तुमको 12 जेन का रिव्यू जानना है तो यार मैंने इसके ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो बनाया, तुम जो है आई बटन पे तुम्हें लिंक मिल जाएगा, वहाँ जाकर तुम देख सकते हो। 4 कोर 8 थ्रेड का आपको इसमें सीपीयू देखने को मिलता है भाई। गेमिंग के लिए वन ऑफ द बेस्ट बजट प्रोसेसर आपको ये देखने को मिल जाता है। ठीक है, अगेन एमडी कंप्यूटर्स पे लाइक काइंड ऑफ ये 10,000 का करीब मिल रहा है। बट यार तुम्हें मार्केट में जो है इसकी प्राइस 9,500 रुपीज़ में देखने को मिल जाएगी। और या भाई तुम इस सीपीयू के साथ ना तुम RTX 3050 तुम पेयर कर सकते हो विदाउट एनी बॉटल नैकिंग, तुम्हें भाई बहुत शानदार चलेगा। ठीक है, मूविंग टू द नेक्स्ट कंपोनेंट जो कि तुम्हारा जो है मदरबोर्ड आता है। अब जो है हमने मदरबोर्ड लिया है ASUS की तरफ से आने वाला H610 मदरबोर्ड। अब देखो यार भाई LG 1700 सीरीज चिपसेट का सॉकेट है। ठीक है, तो यार तुम उसके लिए जो है तुम्हारे नए मदरबोर्ड्स आए, तो यार हमने H610 मदरबोर्ड लिया। तो तुम्हें मार्केट में काइंड ऑफ H610 मदरबोर्ड ASUS प्राइम वाला जो है तुम्हें काइंड ऑफ 7,000 का करीब देखने को मिल जाएगा। ठीक है, तो ये हमारा प्रोसेसर और मदरबोर्ड हो गया। देन उसके बाद हम रैम की तरफ चले तो यार देखो बजट लिमिटेड होने की वजह से जो है देखो यार पहले की तरह प्राइसेस नहीं रहे। ठीक है, अब हमारे जो प्राइसेस में जो है काफ़ी फ़र्क आ चुका है। तो यार हमने मतलब क्रूशल की बैलिस्टिक्स 3200 मेगाहर्ट्ज़ वाली एक बार सिंगल मेमोरी ली है। देखो बैलिस्टिक CL16 वाली स्पीड क्लॉक्स की मेमोरी है, तो यार भाई काफ़ी फास्ट मेमोरी है। तो देखो बैलिस्टिक सिंगल स्टिक काफ़ी है एक बार तो आपकी गेम्स रन कराने के लिए। बट जब आपको लगे कि हाँ भाई मैं अपना पीसी अपग्रेड करने वाला हूँ या फिर मुझे 8 GB रैम सफिशिएंट नहीं हो रही, तो यार जो है आप इसको ज़रूर 16 GB में जो है आप कन्वर्ट कर सकते हो। तो यार फिलहाल हम इसमें एक स्टिक लेंगे जो कि हमें 2900 रुपये की पड़ेगी। देन उसके बाद मैं बात करूँ हमारे स्टोरेज डिवाइसेस के बारे में, तो यार स्टोरेज डिवाइसेस में हमेशा से ना सीक्रेट बैराकूडा 1 TB अगर आपको पता है रेगुलर चैनल देख रहे हो। और यार तुम्हारी जो है 250 GB की तुम्हारी वेस्टर्न डिजिटल वाली SSD M.2। ठीक है, ये तुम्हारे जो हो गए पावर सप्लाईज के बारे में बात करते हैं। ये तुम्हारे स्टोरेज डिवाइसेस हो गए। अब हम पावर सप्लाई की तरफ चले तो यार देखो ये वाले बिल्ड में ना मतलब इतना कोई हाई फाई बिल्ड नहीं बना रहा, तो हम ठीक ठाक पावर सप्लाई यूज़ करेंगे। देखो आपको अगर थोड़ा सेफर साइड की तरफ जाना है तो आप CB450 ले सकते हो, बाकी आप थर्मल टेक का पावर सप्लाई ले सकते हो, एंटी स्पोर्ट्स की तरफ जा सकते हो। देखो काइंड ऑफ पावर सप्लाई अच्छा लेना ज़रूरी है, बट छोटे बिल्ड्स के लिए मैं बोलूँगा कि ठीक है, हाँ तुम्हारे हिसाब से बजट में जो फिक्स बैठे। अब भाई ना अब आप में से जो है भाई इतने सारे लोग अगर यहाँ तक वीडियो देख रहे हैं तो सबके मन में सवाल होगा कि भाई तुम ग्राफिक्स कार्ड कौन सा ले रहे हो। ठीक है, ग्राफिक्स कार्ड कौन सा ले रहे हो, तो भाई इस ग्राफिक्स कार्ड का भाई मैं कितनी तारीफ करूँ, क्वाड्रो T600 की। ठीक है भाई, अगेन मौत है मार्केट में, इसने धूम मचाई हुई है इस ग्राफिक्स कार्ड ने। ठीक है,
पेल पेल के बिक रहे हैं, मतलब क्वाड्रो सीरीज़ का कार्ड है। क्वाड्रो सीरीज़ के कार्ड्स के ऊपर मैंने एक और डेडिकेटेड वीडियो बनाई है, आपको आई बटन पर लिंक मिल जाएगा, नहीं तो आपको लास्ट में ज़रूर देखने को मिल जाएगा, आप वो वाली वीडियो चेकआउट कर सकते हो। इन देखो क्वाड्रो सीरीज़ के कार्ड्स काफ़ी अच्छे कार्ड है, ठीक है। तो ये जो है क्वाड्रो T600 4GB का ग्राफिक्स कार्ड है, DDR6 मेमोरी के साथ आता है। अब इसकी परफॉर्मेंस क्या है क्या नहीं है आप उस वीडियो में चेकआउट कर सकते हो, बट ये वाला जो ग्राफिक्स कार्ड है आपके 1080p पे सारे गेम्स जो है 60 फ्रेम्स पे आपके चला देगा, चाहे भले वो रेड डेड रिडेम्पशन ले लो या फिर तुम्हारा वैलोरेंट ले लो, ठीक है, तुम्हारे सारी गेम्स जो है अच्छे से चला देगा। तो गाइस बेसिकली ये वाला जो कॉम्बो है ना तुम्हारा i3 12100 और T600 का, भाई काफ़ी स्टेबल कॉम्बो है और तुम्हें भाई मज़ा आ जाएगा। इतनी शानदार तुम्हें जो है बहुत शानदार तुम्हें परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी। और उसके बाद ये वाला ग्राफिक्स कार्ड जो है तुम्हारे 3D रेंडरिंग वर्क के लिए फेमस है यार। तो यार अगर तुम स्टूडेंट हो ब्लेंडर के 3D के, मतलब 3D आर्ट स्टूडेंट हो भाई, तो तुम्हारे और बल्ले बल्ले हो जाएंगे। ये वाला ग्राफिक्स कार्ड लेके मार्केट में जो है तुम्हें 12 से 12,500 का ये वाला ग्राफिक्स कार्ड देखने को मिल जाएगा। एंड एट दिस प्राइस पॉइंट ये आपको जो है बेस्ट जो है आपकी कॉस्ट पर फ्रेम जो है आपको प्रोवाइड करता है, ठीक है। 1050 Ti 1650 में ऑलमोस्ट तुम्हारा 1050 Ti जैसा ही कार्ड है, बट तुम्हारा 1050 Ti 20-22,000 का मिल रहा है और भाई ये उससे 10,000 सस्ता मिल रहा है। तो भाई मैं यही कंसिडर करूंगा कि आप ये वाला ग्राफिक्स कार्ड ले लो। तो भाई ये जो है हमारे जितने भी पीसी पार्ट्स थे मैंने आपको बता दिए। कैबिनेट जो आपको अच्छा लगे वो वाला कैबिनेट जो है आप ले सकते हो। ऐसे यार इतना सा वीडियो देखने के बाद ना आपको एक अच्छा खासा आइडिया लग गया होगा कि भाई ये पीसी जो है वो कितना केपेबल है और कौन कौन से पार्ट्स हमने इस पीसी में यूज़ किए हैं। वेल सो गाइस आपकी क्या व्यूज है इस पीसी बिल्ड के बारे में यार मुझे नीचे कमेंट करके जरूर बताना। और यार वेल सो गाइस होप आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। यार पसंद आया तो लाइक करें, नहीं तो आप लोग सब्सक्राइब करें। अगले ऐसे वीडियो में फिर से मुलाकात होगी, तब तक के लिए धन्यवाद।